जय जोहार। और हम लोग आज आए हैं आदिवासी कार्यक्रम आज मैनपुर में। और मैनपुर में क्या क्या होता है, कैसे कैसे होता है, आपको मैं दिखाता हूँ आगे वीडियो में। सामने सामुदायिक भवन है, वहाँ अंदर में कार्यक्रम हो रहा है फिलहाल। तो हम वहाँ आपको जाके दिखाते हैं क्या होता है वहाँ। जो राष्ट्रीय स्तर में राष्ट्र के अनुसार हमें खेत दी है पुनः विदेश नेताओं के लिए जोरदार ताली बजाकर के स्वागत कर देंगे। जोहार। उसके पश्चात रैली के माध्यम